हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल सी फॉर एल यानी क्रेजी फॉर लर्निंग। जी हाँ दोस्तों, मैं हरीश स्वागत करता हूँ आपका मेरे यूट्यूब चैनल सी फॉर एल यानी क्रेजी फॉर लर्निंग में। जी हाँ दोस्तों, आज बात करेंगे यदि आपने भी कोई भी DSSB का LDC या ग्रेड 4 या स्टेनो का कोई भी टेस्ट दे रखा है तो उसके स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। जी हाँ, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं दिखा रहा हूँ तो बता देता हूँ आपकी डेट्स आ चुकी हैं टाइपिंग या स्किल टेस्ट की आपकी। तो क्या क्या डेट्स हैं ये जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, स्किप ना कीजिए। और ये देखिए DSSB का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। जी हाँ फ्रेंड्स, यदि आपने भी पोस्ट कोड 2/17 ये 20/18 2/19 या कोई भी जो भी LDC 10 ग्रेड 4 या कोई स्टेनो का एग्ज़ाम दे रखा है तो उसके स्किल टेस्ट की डेट्स डिक्लेयर कर दी है। जी हाँ, ये देखिए ऑफिशियल वेबसाइट से नोटिफिकेशन डाउनलोड किया गया है, ये ऑफिशियल नोटिस है। और देखिए इसकी डेट्स, आज की डेट है 16/11/19 और ये इसका नंबर है। तो फ्रेंड्स इसमें देख लेते हैं क्या है। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, यदि आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर हम डेली न्यूज़पेपर शेयर करते रहते हैं। जी हाँ, 4 न्यूज़पेपर शेयर किए जाते हैं वहाँ पर, 2 हिंदी के 2 इंग्लिश के। तो आप वहाँ से अपने जनरल अवेयरनेस के सेक्शन को काफ़ी मजबूत कर सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसका नाम है एग्ज़ाम विद अस। जी हाँ, उसका नाम है एग्ज़ाम विद अस और हमारे चैनल का लोगो लगा हुआ है उस पर। यदि आप लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को करते हैं शुरू। और तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैंने DSSB की वेबसाइट से डाउनलोड किया है। और ये देख लीजिए नोटिफिकेशन फॉर स्किल टेस्ट शॉर्ट हैंड ऑब्लिक टाइपिंग फॉर द वेरियस पोस्ट कोड ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट ऑफ JNCT दिल्ली। तो ये देख लेते हैं दोस्तों इसमें क्या क्या है। ये प्रपोज डे ऑफ एग्जामिनेशन प्रपोज आ चुकी हैं कि ये जो फील्ड क्लर्क जो पोस्ट कोड थे 2/12 एडवर्टाइजमेंट नंबर है उसमें 51/12 फील्ड क्लर्क मेल, तो ये इसका डिपार्टमेंट था। इसकी ये डेट सबसे पहले बात करेंगे। इसमें डेट्स जो दी गई हैं 14/12 से लेकर और ये दी गई है 19/1/2020 तक, जो ये 19/1/2020 तक। जी हाँ, जो स्किल टेस्ट होंगे वो 14/12 से 19/1/2020 तक स्टार्ट होंगे। तो फ्रेंड्स इसमें देखिए जो LDC 51/13 ये भी है MCD वाला, PA टू सेक्रेटरी है राज्य सैनिक बोर्ड में, असिस्टेंट ग्रेड 3 भी है, जूनियर ऑडिटर भी है MCD में, जूनियर क्लर्क भी है DTC में, डाटा एंट्री ऑपरेटर भी है। ये भी इनके पोस्ट कोड दिए गए हैं, आपसे जो रिलेटेड है वो देख लीजिए। और LDC मेल है एक, ये LDC मेल है ये राज्य सैनिक बोर्ड में, ट्रांसलेटर है उर्दू वाला। LDC है ये 1/17, ये देखिए LDC से रिलेटेड 2/17 10 ग्रेड 4 का, जिसका काफ़ी दोस्त पूछ रहे थे सर्विसेज में, ये उसके लिए ये इसका पोस्ट कोड है। और जो भी ग्रेड 4 जूनियर असिस्टेंट था 2/18 एडवर्टाइजमेंट में 20/18 वो ये है। और 8/19 का जो LDC का है वो ये है। तो ये इसमें काफ़ी सारी पोस्ट कोड दी गई है। तो फ्रेंड्स जो भी आपसे रिलेटेड है वो देख लीजिए। ये कंफर्म डेट नहीं है, ये प्रपोज डेट है DSSB की तरफ से। मतलब इनका ये है कि आप इस डेट से आपके एग्जामिनेशन स्किल टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे। और हो सकता है वो DSSB कैसे एडजस्ट करेगा, किस हिसाब से एडजस्ट करेगा, उसी हिसाब से आपके डेट्स आगे आ जाएंगी। तो इसी से आइडिया लगा सकते हैं दोस्तों कि जो भी ये रिज़ल्ट आ रहे हैं अब नेक्स्ट वीक तक मेरे हिसाब से 2/17 और इनके रिज़ल्ट आने स्टार्ट हो जाएंगे और जल्दी जल्दी रिज़ल्ट आएंगे। तो फ्रेंड्स रेडी हो जाइए, अपनी टाइपिंग की तैयारी लगे रहिए। और टाइपिंग से रिलेटेड कोई भी आपको इन्फो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में लिखें, इसमें और भी बताया गया है। ये इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन और दे रखी है। जो भी शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे उनको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। जो स्किल टेस्ट होगा शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट विल बी हेल्ड इंदिरा गांधी दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी फॉर वुमेन कश्मीरी गेट एंड भाई परमानंद इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस स्टडीज़ एंड स्करपुर दिल्ली। इन 2 जगह पर इसके स्किल टेस्ट होंगे। और जो एडमिट कार्ड आपको मिल जाएगा वेबसाइट से, और ये टाइम और मेंशन एडमिट कार्ड में मेंशन होंगे।
टाइम और डेट आपके, कोई भी वो बोर्ड की वेबसाइट पर आएगा। कोई भी अपडेशन होगी तो वो बोर्ड की वेबसाइट से मिलेगी। रिपोर्टिंग टाइम के बाद किसी को अलाउड नहीं किया जाएगा। पॉइंट नंबर 7। पॉइंट नंबर 8 है कैंडिडेट शुड ब्रिंग ई एडमिट कार्ड। ई एडमिट कार्ड आपको लेके आना पड़ेगा आइडेंटिटी प्रूफ के लिए। ओरिजिनल वो है जो आपको मिल जाएगा। उस पर भी 4x6 की फ़ोटोग्राफ लगेगी दोस्तों सेकंड पेज पर, और आपके थंब इम्प्रेशन लगेंगे जो कि इन्विजिलेटर की प्रेजेंस में होंगे। तो ये कुछ इसमें नेसेसरी इंस्ट्रक्शन दी गई है दोस्तों, इसको आप पढ़ लीजिएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहाँ से आप इसको चेक कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को थम्स अप ज़रूर कीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद। और फ्रेंड्स, रिज़ल्ट का बता दूं आपको, रिज़ल्ट नेक्स्ट वीक से आने इसके कंफर्म स्टार्ट हो जाएंगे। तो अभी थोड़े से एग्ज़ाम भी चले हुए हैं DSSB के, ये पूरा मंथ एग्ज़ाम में बिजी है, तो हो सकता है धीरे धीरे रिज़ल्ट, बट ये कंफर्म है 14 तारीख से आपके पहले रिज़ल्ट आ जाएंगे और आपके पता लग जाएगा कि आपका स्किल टेस्ट कब है, आप पास हैं या कैसे हैं। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।